अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू कशिश ब्यूटी टिप्स। आज हम आपके साथ जो टिप शेयर कर रहे हैं वो कफ़ के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। कफ़ सिरप आज हम आपको बनाना सिखाएंगे। टिप जानने से पहले हमारा चैनल कशिश ब्यूटी टिप्स ज़रूर लाइक कर लें और सब्सक्राइब कर लें। कफ़ सिरप बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, अदरक का जूस और शहद। दोनों चीज़ों को आपने हम वज़न लेना है। सबसे पहले अदरक को कद्दूकस कर लीजिए, उसका जब जूस निकल आए तो उसको आप चम्मच की मदद से या किसी कप की मदद से नाप लीजिए। उसके अंदर उतनी ही मिक़दार में आपने शहद शामिल करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप 4 चम्मच अदरक का जूस ले रहे हैं तो 4 चम्मच आप उसमें शहद डाल लीजिए। अच्छी तरीके से इसको मिक्स करें और दिन में 3 दफ़ा आपने ये सिरप जो है वो 2-2 टेबलस्पून करके पीना है। अगर आपको रात को खांसी होती है तो रात के टाइम भी आप ये सिरप पी सकते हैं। इसके चंद ही दिनों के इस्तेमाल से आपको खांसी में वाज़े फ़र्क महसूस होगा। शदीद खांसी, पुरानी खांसी, तमाम किस्म की कफ़ और कंजेशन के लिए ये घरेलू टिप बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। बजाय इसके कि आप बाज़ार की एंटीबायोटिक्स यूज़ करें और उससे आपको बाद में साइड इफ़ेक्ट्स हों, तो आप ये होममेड जो टिप है वो अप्लाई करें और अपने आप को मज़ीद बीमारियों से बचाइए। हमें दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।